ठीक है, बताइए आपको। यहाँ पर आपका रिपोर्ट है ना? हाँ। एक मिनट, आपको ये हाथ ठीक है, ये आपको रिपोर्ट है, देखिएगा आपको रिपोर्ट में क्या है, कैसे है, क्या प्रॉब्लम है रिपोर्ट में। ठीक है दोस्तों, नमस्ते। हमारा काली मामा चैनल में सबको स्वागत है। पेशेंट को भी सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है। एक बार तो इंजरी हो गया आपको, ये तो रिपोर्ट में तो देख सकते था, स्पाइनल का है, सर्वाइकल का इंजरी हो गया। जी मैडम, बताइए आपको कितना साल से ये प्रॉब्लम? 6 বছর হয়ে গেছে। অনেক ডাক্তার দেখিয়েছি, অনেক জায়গায় গেছি, লাস্টে পিজি গেছি। पीजी गया? अच्छा, क्या बोला पीजी में लोग? পিজিতে দেখেছে, ওষুধ দিয়ে যাচ্ছে, চিকিৎসা করছি। अच्छा, এখনো ঠিক হয়নি। ठीक है। 6 साल हो गया आपको? হুম। 6 साल से बेल्ट बेल्ट पहनते हाँ, हैं? हाँ। बेल्ट कहाँ से दिया, कौन सा हॉस्पिटल से? পিজি থেকে দিয়েছে। पी से किया? हाँ। ठीक है। अब यहाँ से जो ट्रीटमेंट आपको कौन बोला, कैसे पता चला? না আমি দেখলাম, দেখে তারপরে এলাম, সবার মুখ থেকে শুনলাম অনেক লোকের। इधर ट्रीटमेंट है? হুম। ठीक है, एक बार मैं बेल्ट खोलूं? না, খুব যন্ত্রণা হয়, আমি শুতে পারি না, রাত্রে দিনে সারাক্ষণই পড়ে থাকি। अच्छा, খুলবেন, খুব কষ্ট হয় আমার। बेहतर है? हाँ। एक मिनट, बेहतर है? हाँ। ठीक है, रुकिए, एक बार मैं बेल्ट खोल के देख रहे हैं। না, খুব কষ্ট হয়। ठीक है, एक बार मेरे को देखने दो। ठीक है, कुछ करेंगे नहीं, देखने दो। हाँ। बेहतर है? हाँ। एक मिनट, मैं तो देखने दो। बेहतर है? हाँ। हैं? हाँ। ठीक है, इधर? हाँ बाबा। बेहतर है? हाँ। ऊपर? ओह, ठीक है, छोड़ दो। ठीक, एक मिनट, बेहतर तो बोल देना है। हाँ। बेहतर है? हाँ। ठीक है, सीधा बैठिए, एकदम रिलैक्स है, आराम से बैठिए, ठीक है? रिलैक्स, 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 सीधा बैठिए आप। ठीक है, रिलैक्स, पापा रे। रिलैक्स, रिलैक्स। सीधा बैठिए, रिलैक्स, ठीक है, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। ठीक है, रिलैक्स कर दीजिए आप। अभी कैसे है? डरते हैं? না, এখন তো একটু আরাম লাগছে গো। रिलैक्स है अभी? हाँ। ठीक है, अब घुमाइए आप, इधर घुमाइए, हाँ। इधर, অনেকটা আরাম লাগছে। इधर, ऊपर। ठीक है, आप उठ जाइए आप। इधर देख लीजिए, धीरे धीरे गर्दन को ऐसा घुमाइए आप। ठीक है, उल्टा घुमाइए। ठीक है, ऊपर, नीचे, ऊपर, नीचे। कैसा लग रहा है अभी? घुमाने में प्रॉब्लम हो रहा है? इधर घुमाइए एकदम पीछे।
ठीक है, इस तरह ठीक है अभी हैं? অনেকটা ভালো লাগছে। कितने साल से पहन रहे? 6 साल से। 6 বছর। 6 साल से पहन रहे, अभी मूवमेंट हो रहा है ना आपको? हाँ, कितना हाँ। 5 मिनट में? अभी ये चाहिए आपको, पहनने का है? হ্যাঁ এটা না করলে কি ঠিক হয়ে যাব? अभी आपको क्या लग रहा है ये पहन के? आप हाँ, घुमाइए, এখন- बांधने के बांधने के हाँ, घुमाइए, অসুবিধা হচ্ছে না। হ্যাঁ? এখন মনে হচ্ছে। অসুবিধা है? অনেকটা আরাম পাচ্ছি। घुमाइए एक बार इधर। হ্যাঁ অনেকটা আরাম পাচ্ছি। आराम हो गया है? अभी जरूरत है ये पहनने का? না না। जरूर লাগবে नहीं না, है। মনে হচ্ছে লাগবে না। ठीक है, Thank you, आप thank you, thank you. टेंशन मत करो, ठीक है, अभी कुछ पहनने का नहीं है। আচ্ছা। आपको जो मसल बोन में ना हाँ, स्टिफ हो गया अच्छा। और कुछ प्रॉब्लम नहीं है आपको, ठीक है? हाँ। एकदम ठीक है, ओके।